नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने खुद के YouTube चैनल एचडी का माइंड टेक पर। दोस्तों आज मैं लाया हूँ ट्रिकी वोकैबुलरी। जैसा कि हमने अपने पिछले सेशन में बात की थी कि हम ट्रिकी वोकैबुलरी की एक सीरीज वाइज वीडियो अपलोड कर रहे हैं इस चैनल पर। तो दोस्तों अब ये फोर्थ या फिफ्थ वीडियो होगा जिस पर हम ट्रिकी वोकैबुलरी पर बात करेंगे। वोकैबुलरी याद करने का सबसे आसान तरीका सिर्फ इस चैनल पे आपको मिलेगा और बहुत अच्छे लेवल से बहुत अच्छे अच्छे वर्ड्स जो एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं उन वर्ड्स को मैं डिस्कस करने वाला हूं इस वीडियो में। तो दोस्तों आज मैंने बात की है स्कॉर्न वर्ड से स्टार्ट किया जिसका मतलब होता है हेट करना, घृणा करना। किसी व्यक्ति से को हम नापसंद करते हैं, किसी के बारे में हम निंदा करते हैं, आलोचना करते हैं, तब इस वर्ड का यूज किया जाता है। तो स्कॉर्न का मतलब होता है दोस्तों घृणा करना। और स्कॉर्न से ही मैंने सारे वर्ड लिए, SCORN, स्कॉर्न के सारे वर्ड लिए और इनका मतलब क्या है उनको भी समझते हैं और वोकैबुलरी अपने आप बिल्ड हो जाएगी, वोकैबुलरी अपने आप याद हो जाएगी आपको। तो एस का मतलब होता है स्कैनर। स्कैनर का मतलब भी होता है एक तरीके से जब हम किसी के जैसे घृणा करते हैं तो स्कैनर का मतलब होता है घृणा करना, नापसंद करना किसी व्यक्ति को, इस सेंस में इसका यूज किया जाता है। सी का मतलब होता है कंडेम, जिसका मतलब होता है किसी के बारे में आलोचना करना। आलोचना हम जब ही करते हैं जब किसी व्यक्ति को पसंद नहीं करते, यानी उससे हम घृणा करते हैं। तो घृणा करना या आलोचना करना के सेंस में कंडेम वर्ड का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इसमें। नेक्स्ट है ओ से बनता है ओडियम। ओडियम का मतलब होता है एक तरीके से जब हम घृणा करते हैं, घृणा करना ही ओडियम कहलाता है। ओडियम का मतलब भी होता है आलोचना करना, निंदा करना, घृणा करना, नापसंद करना। आर वर्ड का जब यूज किया जाता है तो आर का मतलब एक तरीके से हम बोल सकते हैं रिपेंजेंट, और रिपेंजेंट का मतलब होता है दोस्तों घृणा करना, नापसंद करना, किसी की आलोचना करना, इस सेंस में इसका भी यूज किया जाता है। और लास्ट है अपना एन, और एन का मतलब होता है नेस्टी। समय न गवाते हुए सारे के सारे वर्ड्स को एक बार फिर से दोहराते हैं। SCORN, स्कॉर्न का मतलब होता है घृणा करना, एस का मतलब स्कैनर, सी से कंडेम, ओ से ओडियम, आर से रिपेंजेंट और एन से नेस्टी। इन सब का मतलब होता है आलोचना करना, घृणा करना। मैं लिख सकता हूं यहाँ आलोचना करना। आलोचना करना या घृणा करना के सेंस में इन सभी वर्ड्स का यूज किया जाता है। आलोचना करना, घृणा करना, ये सारे के सारे वर्ड्स देते हैं। तो आपने एक वर्ड याद किया, स्कॉर्न याद किया, और जब उस स्कॉर्न वर्ड को समझा तो पता चला कि उसके अंदर 4 से 5 वर्ड और भी जुड़े हैं, उन सबका मतलब भी होता है घृणा करना। आइए नेक्स्ट बात करते हैं कैपेबल। कैपेबल का मतलब होता है शक्तिशाली, ऊर्जावान, क्षमताशाली व्यक्ति होता है, यानी कि किसी भी कार्य को क्षमता रखने वाला व्यक्ति, ऊर्जा से भरा हुआ व्यक्ति, शक्तिशाली, बलशाली बोल सकते हैं एक तरीके से हम। तो इन सेंस में यूज किया जाता है कैपेबल का वर्ड, कैपेबल वर्ड का। अब कैपेबल वर्ड को यूज किया जाता है तो मैंने वर्ड्स लिए CAPABLE। कैपेबल का मतलब अगर बलशाली है तो सारे के सारे वर्ड्स का मतलब भी क्या, बलशाली से कुछ ना कुछ तो निकलना चाहिए। तो सी से निकला कोजेंट, कोजेंट, और कोजेंट का मतलब होता है बलशाली। कोजेंट का मतलब होता है बलपूर्वक या बलशाली, शक्तिशाली व्यक्ति बोल सकते हैं एक तरीके से। नेक्स्ट है ए, और ए का मतलब होता है एथलेटिक। एथलेटिक, जो व्यक्ति एथलेटिक यानी कि खेलों को पसंद करता है तो उसका मतलब उसके अंदर ऊर्जा तो होनी चाहिए, क्योंकि खेल में तभी वो प्रतिभा कर सकता है। तो इसका मतलब भी होता है बलशाली, शक्तिशाली व्यक्ति, ऊर्जावान व्यक्ति, ऊर्जा से भरा हुआ व्यक्ति बोलते हैं। पी का मतलब होता है पोटेंट, और पोटेंट का मतलब भी होता है एक तरीके से ऊर्जा से भरा हुआ व्यक्ति, शक्तिशाली व्यक्ति, बलशाली व्यक्ति बोलते हैं इसका मतलब भी। ए से होता है एक्टिव। एक्टिव एक तरीके से बोल सकते हैं फुर्तीला व्यक्ति। जब कोई फुर्तीला व्यक्ति है तो वो क्या है, शक्तिशाली, ऊर्जावान ही है। इस सेंस में यूज किया जाता है एक्टिव वर्ड को। नेक्स्ट है अपना बी, और बी का मतलब होता है बर्ली। बर्ली का मतलब होता है एक तरीके से हट्टा कट्टा, बॉडी वगैरह जिसकी बनी हो, अच्छी खासी बॉडी हो, उस सेंस में इसका यूज किया जाता है, बर्ली वर्ड का यूज किया जाता है। बर्ली का मतलब होता है हट्टा कट्टा। नेक्स्ट है अपना एल, और एल का मतलब होता है लस्टी। एल का मतलब होता है दोस्तों लस्टी। लस्टी का मतलब भी होता है ऊर्जावान व्यक्ति, ऊर्जा से भरा हुआ व्यक्ति बोल सकते हैं, शक्तिशाली व्यक्ति बोल सकते हैं, बलशाली बोल सकते हैं। ई का मतलब होता है, ई का मतलब जैसे हम यूज करते हैं एग्रेगियस,
और एग्रेजियस का मतलब भी होता है एक तरीके से ऊर्जावान व्यक्ति। तो आपने देखा कैपेबल, कैपेबल CAPABLE, पोजेंट, एथलेटिक, पोटेंट, एक्टिव, बर्ली, लस्टी, एग्रेगियस, एग्रेजियस बोल सकते हैं। इन सभी का मतलब भी क्या निकला? शक्तिशाली, ऊर्जावान निकला। इधर हमने स्कॉर्न वर्ड को देखा, SCORN, स्कनर, कंडेम, ओडियम, रिपेंजेंट, नेस्टी। इन सब का मतलब घृणा करना या आलोचना करना किसी व्यक्ति की, तब इस सेंस में इनका यूज किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों, आप इनको कॉपी के अंदर अपनी पेन कॉपी, जब भी मेरी वीडियोस को आप देखते हैं, मेरी वीडियोस को अगर आप देखना पसंद करते हैं तो पेन कॉपी लेके बैठिए, ताकि आपको सारे के सारे वर्ड्स याद होने लगे ऑटोमेटिकली। जब आप लिखेंगे और समझ पहले से ही रहे तो ये सीधी सीधी बातें आपको याद हो ही जाएंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं हम, जैसे एक वर्ड बहुत फेमस है, उसको मैं लेता हूं यहाँ पे, जो एग्जामिनेशन में कई बार पूछने को आया है, उसके बारे में बात करते हैं। जैसे वर्ड लेते हैं एसाइडियस। एसोडियस का मतलब होता है, एसेडियस बोल सकते हैं, एसेडियस बोल सकते हैं, जिसका मतलब होता है जैसे बोल सकते हैं हार्ड वर्किंग, कठिन परिश्रम, कठिन परिश्रम। एसेडियस का मतलब होता है कठिन परिश्रम, कठिन हार्ड वर्किंग करना। तो इसके सेंस क्या निकलते हैं वो देखते हैं, ASSIDUOUS। इन सभी का मतलब क्या निकलता है वो भी बात करते हैं इस वीडियो में। याद करने का एक सबसे अच्छा तरीका, वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग आपकी हो जाएगी, आपकी वोकैबुलरी बहुत अच्छी हो जाएगी अगर इस तरीके से अगर वर्ड्स को आप याद करते हैं। नेक्स्ट है एसेडियस। एसेडियस का मतलब, अगर आप यहां से इस वर्ड को तोड़ना चाहें, एसेडुअस, मैंने बोला ऐसी दुआ करो कि आप पास हो जाओ, ऐसी दुआ करता हूं मैं, ऐसी दुआ करता हूं कि आप पास हो जाए। अगर मैं ऐसी दुआ करूं कि आप पास हो जाएं, इसका मतलब आपको क्या करना पड़ेगा? कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। तो आप याद कर सकते हैं एसोडियस का मतलब ऐसी दुआ करो कि आप, ऐसा कठिन परिश्रम करो कि आप पास हो जाएं। मैं ऐसी दुआ करता हूं आप सभी जो भी मेरी वीडियोस को देखते हैं, आप सभी पास हो जाएं, जिन जिन एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं। तो आप जब ऐसी दुआ कर रहा हूं मैं, तो आपको भी क्या करना पड़ेगा? कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। तो आपको भी ये पेन कॉपी लेके लिखना पड़ेगा। ए से बनाया एसोडियस, एसाइडियस, और एसाइडियस का मतलब ऊपर ही हम चर्चा कर चुके हैं कि इसका मतलब होता है कठिन परिश्रम, एक तरीके से हार्डवर्क करना, इसके सेंस में आ जाता है। नेक्स्ट है एस, और एस का मतलब होता है शेड्यूलस। शेड्यूलस का भी मतलब होता है एक तरीके से कठिन परिश्रम करना। जैसे हम कठिन परिश्रम करते हैं कि एग्जामिनेशन में हमें पास ही होना है, तो उसके वर्ड उस सेंस में इसका यूज होता है। नेक्स्ट है स्टडियस, एस से। स्टडियस का मतलब एक सेंस वे में देखा जाए तो स्टडी वर्ड से मिलकर बना है, और स्टडी का यहां पर IOUS वर्ड जोड़ा है उन्होंने, तो बोल सकते हैं पढ़ाकू व्यक्ति, यानी कि एडजेक्टिव बनता है ये, स्टडियस पर्सन बोल सकते हैं, पढ़ाकू व्यक्ति। जब कोई पढ़ाकू बोलते हैं कि ये बहुत ज्यादा, मान लो कोई व्यक्ति बुक्स में ही लगा रहता है पढ़ने, दिन और रात वह पढ़ने में ही लगा रहता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? पढ़ाकू है। कैसा बोलते हैं? पढ़ाकू है। तो स्टडियस वर्ड वहीं से आया, जिसका मतलब होता है पढ़ाकू, और पढ़ाकू वही व्यक्ति होगा, इसका मतलब वो कठिन परिश्रम करता है, पढ़ता है, तो इसका मतलब कठिन परिश्रम, पढ़ाकू बोल रहे हैं हम, तो उसका मतलब हो गया कठिन परिश्रम। नेक्स्ट है आई, और आई का मतलब होता है एक तरीके से हम सेंस में यूज कर सकते हैं, इंडस्ट्रियस वर्ड को यूज कर सकते हैं। और इंडस्ट्रियस का मतलब होता है कठिन परिश्रम करना, मेहनती व्यक्ति बोलते हैं एक तरीके से, मेहनती व्यक्ति इसके लिए बहुत अच्छा वर्ड है। इंडस्ट्रियस का मतलब होता है मेहनती व्यक्ति। नेक्स्ट है डी, डी का मतलब होता है डिलीजेंट। डी का मतलब होता है डिलीजेंट, डिलीजेंट का मतलब परिश्रमी, मेहनती व्यक्ति कहते हैं। यू, यू का मतलब होता है अनटायरिंग। अनटायरिंग जो वर्ड बना है, टायर का मतलब क्या होता है? थकना, टायर का मतलब होता है थकना, और अनटायर का मतलब जो थके नहीं, जो थके नहीं, इसका मतलब वो व्यक्ति कैसा है? कठिन परिश्रम करने वाला, मेहनती व्यक्ति है। इस प्रकार का व्यक्ति क्या कहलाएगा? अनटायरिंग बोलेंगे। एसोडियस, शेड्यूलस, स्टडियस, इंडस्ट्रियस, डिलीजेंट, अनटायरिंग एंड
नेक्स्ट है अपना ओ, और ओ का मतलब होता है अप्रज, OPEROSC। अप्रोच का मतलब भी होता है कठिन परिश्रम करना, मेहनत करना। नेक्स्ट है अपना यू, यू का मतलब हो गया अनफ्लैगिंग। अनफ्लैगिंग का भी मतलब होता है एक तरीके से कठिन परिश्रम करना। अनफ्लैगिंग का मतलब भी क्या होता है दोस्तों, कठिन परिश्रम करना। और नेक्स्ट है अपना एस, और एस्ट का मतलब होता है स्टेनियस। स्टेनियस का मतलब भी होता है एक तरीके स्टेनियस बोल सकते हैं, इसका मतलब होता है कठिन परिश्रम करना, मेहनत करना। तो आपने देखा एसडीएस, ऐसी दुआ करो कि आप, मैं ऐसी दुआ करता हूं कि आप सभी पास हो जाएं, इसका मतलब आप कठिन परिश्रम करेंगे। ए से बना एसोडियस, एस से शेड्यूलस, एस से स्टडियस, आई से इंडस्ट्रियस, डी से डिलीजेंट, यू से अनटायरिंग, ओ से अप्रोच, यू से अनफ्लैगिंग, और एस से स्टडियस। तो यानी कि जब आप एससीडीएस वर्ड को याद करते हैं तो 7-8 वर्ड उसके मेहनत करने, परिश्रमी के परिश्रम करना, जिससे हम कहते हैं, जिसके आपको वर्ड्स याद हो जाएंगे। अगर नेक्स्ट बात करना चाहे तो नेक्स्ट एक और वर्ड लेते हैं हम, नेक्स्ट लेते हैं, आप इनको नोट करते चलिए क्योंकि ये बहुत अच्छे वर्ड्स हैं। वोकैबुलरी याद करने का सबसे आसान तरीका, बस तुम्हें जो भी आप इस वीडियो को देखते हैं उनको फायदा अवश्य होगा। आप जब भी इस वीडियो को देखते हैं तो आप एक नियम बना लीजिए कि जब भी आप वीडियो को देखते हैं तो उसे अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ उसे शेयर कीजिए, ताकि उनको भी पता चले कि वोकैबुलरी याद करना कोई टफ काम नहीं है, बहुत आसान है। कोई भी टॉपिक है उसे समझना हमें आना चाहिए, अगर हम समझते हैं तो उसे भूलते नहीं, रटने से कोई फायदा होने वाला नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आइडल वर्ड की, IDLE। आइडल का मतलब होता है एक तरीके से आलसी व्यक्ति। आलसी व्यक्ति एक तरीके से बोल सकते हैं सुस्त व्यक्ति। तो IDLE, जिसका मतलब क्या है उसे भी पता लगाते हैं। आइडल का मतलब है आलसी व्यक्ति, सुस्त व्यक्ति। तो इसका मतलब उसके अंदर जितने भी वर्ड्स आ रहे हैं शायद हो सकता है कि उनका भी मतलब कैसा हो, आलसी। तो बात करते हैं, आई से बना आइडल, खुद आइडल ही बना। अगर मैं डी से बात करता हूं तो डी से बनता है डोरमेंट। डोरमेंट का मतलब भी होता है एक तरीके से आलसी व्यक्ति। डोरमेंट का मतलब भी होता है एक तरीके से आलसी व्यक्ति। नेक्स्ट है एल, और एल का मतलब होता है लैंग्वेज। इसका भी मतलब होता है एक तरीके से आलसी व्यक्ति। और ई का मतलब होता है EASEFUL, ईजफुल। ईजफुल का मतलब भी होता है आलसी व्यक्ति। जब हम आलसी की बात करते हैं तो आइडल माने आलसी यानी सुस्त होता है, सुस्त व्यक्ति कहलाता है। अगर हम इसके आइडियली वर्ड्स को पहचानने की कोशिश करें तो आई से बना आइडल, डी से बना डोरमेंट, एल से लैंग्वेज, और ई से बना ईजफुल। तो दोस्तों आपने देखा तमाम वर्ड्स, अगर अभी तो मैंने 4 ही कराए हैं, इससे पिछली वीडियोस में लगभग 3 से 4 वीडियोस इसी तरह की आसान तरीके से वोकैबुलरी को याद करने की मैंने पिछले वीडियो भी अपलोड किया, उनको अगर आपने नहीं देखा तो वहां भी देखिए। लगभग इनसे आपको 200 से 250 वर्ड ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएंगे। आप इनको कॉपी में लिखिएगा ताकि आपको, समझ तो आप लेते ही हैं लेकिन एक बार लिख लोगे तो आपको और भी अच्छे तरीके से याद हो जाएंगे। भविष्य में कभी भी जरूरत पड़े तो एक बार फिर ये एक बार भाई रिवीजन कीजिए और आपको याद हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज का टिकी वोकैबुलरी। नेक्स्ट सेशन में फिर बात करते हैं इसी प्रकार की टिकी वोकैबुलरी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।